मेरी धन्नू किसी अपाची से कम थोड़ी न है, बहुत तेज भागती है मेरी धन्नू। आज तो मैं घर आ ही गया जल्दी। एक नंबर का कंजूस है ये राजू। मैं अपनी धन्नू के साथ घर आ गया और मैं सारे सामान अपनी चंपा को दे देता हूँ। राजू पार्टी करने। ठीक है, आता हूँ। रुक चश्मिश, किधर भाग रहा है मेरे से बच के? ये ले चंपा, अपना सामान रख अपने पास। कसम से बता किधर जा रहा था तू? चंपा, मुझे जोर से हगवा लगी थी, मैं हगने जा रहा था। घर में शौचालय है, तू शौचालय में तो हग सकता है। नहीं, आज से मैं खेत में ही हगने जाऊंगा। ठीक है, तो सब लाइक करेंगे तब।